नमस्कार, आप देख रहे हैं जनसत्ता.com। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने शुक्रवार को अयोध्या के हनुमानगढ़ी मंदिर पहुंचकर दर्शन किए। साल 1992 में हुए बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद 24 साल बाद गांधी परिवार के किसी सदस्य का अयोध्या का यह पहला दौरा है। राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश में अपनी महायात्रा के चौथे दिन की शुरुआत मंदिर में पूजा अर्चना से की। दर्शन के बाद राहुल ने महंत ज्ञानदास से मुलाकात की। पिछले 2.5 दशक से गांधी परिवार का कोई भी सदस्य अयोध्या नहीं गया है। इसे लेकर राजनीतिक गलियारों में काफी चर्चा है। राहुल से पहले उनके पिता राजीव गांधी भी 1990 में अपनी सद्भावना यात्रा के दौरान मंदिर में दर्शन के लिए गए थे, लेकिन देर हो जाने की वजह से उन्हें दर्शन नहीं हो पाए थे। राहुल के पहुंचने से पहले मंदिर के दरवाजे बंद कर दिए गए थे। साथ ही सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए आसपास की दुकानें भी बंद करवा दी गई थी। राहुल गांधी गुरुवार देर रात फैजाबाद पहुंच गए थे। हालांकि विवादित परिसर रामलला का दर्शन करने का उनका कोई कार्यक्रम नहीं है। मंदिर के दर्शन और महंत से मुलाकात करने के बाद राहुल अपने रोड शो के लिए निकल गए। राहुल के टाइम टेबल के हिसाब से 10 सितंबर को वे आजमगढ़ पहुंच जाएंगे। आजमगढ़ समाजवादी पार्टी के मुखिया मुलायम सिंह यादव का संसदीय क्षेत्र है। 2017 में होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनावों के मद्देनजर राहुल दिल्ली से देवरिया तक 25 दिनों की 2500 किलोमीटर लंबी किसान यात्रा पर निकले हुए हैं। देश और दुनिया की और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए जनसत्ता.com।